ये बात तो आपको पता है कि नदी का पानी हमेशा समंदर में जाकर मिलता है, लेकिन समंदर में तो ऑलरेडी बहुत सारा पानी है। ये पानी रेगिस्तान में भी जा सकता था, बट नहीं, दैट्स द रूल ऑफ नेचर। इस दुनिया में जिसके पास जो ज्यादा है उसको वही ज्यादा मिलेगा। गरीब को गरीबी और अमीर को अमीरी, ओवरथिंकर को ओवरथिंक करने के 5 रीजंस मिल जाएंगे। तो पॉजिटिव इंसान को ग्रो करने के 1000 रीजंस। द रूल इज सिंपल, आपको जैसा बनना है वैसा आज से आपको बिहेव करना होगा, क्योंकि यूनिवर्स आपको वही देता है जो आप डिजर्व करते, और वैसे भी आप तो समझदार हो ही।